ये देखो बच्चों, ये देखो, आज हम अपने नए घर में चलते हैं। चू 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 चू। मम्मा, ये कितना प्यारा होम है, कितना प्यारा आपने होम हमें लेके दिया, इतना प्यारा। अब बच्चों, यहाँ जंगल है और यहाँ पर आपको बहुत से फ्रेंड्स भी मिलेंगे। ओह यस, बहुत मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा। हाँ, हम तो सबसे मिलेंगे, बहुत मज़ा आएगा। चलो अंदर चलें। वाह, कितना प्यारा घर है मम्मा, कितना प्यारा। यहाँ से देखो विंडो। ओह, ये देखिए कितने मज़े की चीज़ें हैं। युप युप युप, यहाँ मैं जंपिंग करूँगा। और ये क्या है? स्टेयर्स। चलो सब ऊपर चलते हैं। चलो चलो, टिप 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 टिप। ओ या, बड़ा मज़ा आ रहा है। मम्मा मम्मा, ये देखो मम्मा, ओ यहाँ से स्लाइड। ये स्लाइड, बहुत मज़ा आ रहा है। बच्चों, ज़रा देख के, ताकि आपको कोई चोट ना लग जाए। ओके मम्मा, ओके। मम्मा, हम यहाँ से देखें। आओ, मैं भी देखती हूँ। अरे ये देखो, ये क्या है बच्चों? हाँ मम्मा, ये क्या है? इसकी कितनी लंबी नोज है, कितनी लंबी नोज। इसकी लंबी नोज ही होती है बेटा। और इसको क्या कहते हैं, किसी को पता है आपको? नो नो मम्मा, हमें नहीं पता, आप बताएं, इसे क्या कहते हैं? बेटा, ये एलिफेंट होता है, एलिफेंट। एलिफेंट, ओह एलिफेंट। मम्मा, हम इससे मिलने चलते हैं। यस एलिफेंट, आपको क्या हुआ? शू, अच्छू। एलिफेंट को क्या हुआ मम्मा? ये क्या कर रहा है? अच्छू, ये अच्छू। मम्मा, ये क्या कर रहा है? इसको नोज़ी में क्या हुआ है? अच्छू। मम्मा मम्मा मम्मा, इसको क्या हो रहा है? बच्चों, इसको स्नीजिंग हो रही है। ओ, आप पीछे हो जाओ, थोड़ा सा पीछे। क्या करें क्या करें क्या करें, इसको स्नीजिंग कैसे रोकें? आइडिया आइडिया सोचते हैं। क्या करें मम्मा, क्या करें? इसकी नोज़ी में कुछ फंस गया है बेटा। जब इसकी नोज़ी में कुछ फंस जाता है तो ये स्नीजिंग करता है। देखा, इसको कुछ तंग कर रहा है नोज़ी में। हमें इसके लिए कुछ करना होगा। ओके मम्मा, हम कुछ सोचते हैं, क्या करें? नोज़ी में प्रॉब्लम है। तुम्हारी नोज़ी में क्या हुआ है? मुझे नहीं पता चल रहा मेरी नोज़ी में क्या हुआ है, क्या करूं? ये क्या, तुम्हें क्या हुआ? मैं यहाँ पर फूड लेने आई हूँ, फ्रूट्स, कुछ फ्रूट्स। अच्छा, तो तुम ऐसा करो कि अपनी नोज़ को इस होल में डाल दो। चलो करो, डरना नहीं, करो करो, चलो भाई, करो ना, इसमें नोज़ को डाल दो। कुछ होगा तो नहीं? ओ ओ ओ ओ, अच्छू अच्छू अच्छू। मैं कैसे करूं? अरे करो ना बच्चों। ओ, ये क्या निकला? अच्छू, ओ, इतनी बड़ी स्नीजिंग। ये देखो, वो छोटा सा फ्लावर था जो उसको तंग कर रहा था, उसकी नोज़ी से निकल गया और इस तरह इसको मशरूम भी मिल गई। मैं इनको सेव कर लूँगा। पकड़ लिया पकड़ लिया, पकड़ लिया। अब आप नहीं गिर सकते। ओह यस, गुड गुड गुड।
अब हम हैप्पी हो गए, हैप्पी हो गए। वी आर फ्रेंड्स, वी आर फ्रेंड्स, वी आर हैप्पी फ्रेंड्स, वी आर हैप्पी फ्रेंड्स। थैंक यू।